क्या आप जानते हैं कि कुछ जीव बिना सिर के भी जिंदा रह सकते हैं? पहला है कॉकरोच। ये हफ्तों तक बिना सिर के रह सकता है क्योंकि ये सांस शरीर के छिद्रों से लेता है। दूसरा है प्रेइंग मैंटिस। ये कुछ दिनों तक बिना सिर के जीवित रह सकता है। तीसरा है प्लेनारिया। ये शरीर के टुकड़े टुकड़े होने पर भी नया शरीर बना लेता है। चौथा है स्टारफिश। अगर इसका कोई हिस्सा बच जाए तो नया शरीर उग सकता है। पांचवा है मुर्गा। जैसे माइक द हेडलेस चिकन कुछ समय तक जीवित रहा। क्या आपको ये जानकारियां पसंद आईं? अगर हां, तो शेयर करें और भी जानकारियों के लिए फॉलो करें